ऑन करने के बाद हम वोल्टेज को यहाँ चेक करेंगे कि वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। गाइस साइड वाली लाइन है, आर्क है, बीच में नेचुरल ऐसे ही है। इसको नहीं कि इस पर वोल्टेज चेक करेंगे, यहाँ लगाते हैं। गाइस यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहा है, देख सकते हैं गाइस वोल्टेज यहाँ पे नहीं आ रहा है। इसके अंदर वोल्टेज ये टर्मिनल इस पे देख सकते हैं गाइस प्लग इन है, ये प्लग इन है, 2 बार चेंज कर रहा है। यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहा है। इसका मतलब वायर खराब है, इस वायर को चेंज कर देंगे। ये वायर काम नहीं कर रहा था गाइस, हम इस वायर पे काम वायर नहीं कर रहा था, हम वोल्टेज नहीं आ रही थी। ये वायर को इस वायर को चेंज करेंगे। यहाँ से खोल लेंगे, इस वायर को हम खोल लेंगे और हम दूसरे वायर को यहाँ पे लगा देंगे गाइस। ये दूसरा वायर है हमारे पास, ऐसे 3 पिन वाला वायर ले लेंगे। इस वायर को हम 3 वोल्ट में निकाल देंगे। 2 कॉर्ड्स के गाइस डिवाइड कर चुका है। इस वायर को चेंज कर देंगे, इसके पिंस निकाल लेंगे गाइस। इस वायर में लगाने के लिए इसके पिंस निकाल लेंगे, इस वायर में हम वायर चेंज करके ये वाला वायर लगा लेंगे। हमारा प्रेस काम करने लगेगा। ये फिलिप्स का है, चलो तो जल्दी हमारा पहला वाला वायर क्यों कर रहे हैं गाइस। इसकी कंटिन्यूटी पे हम यहाँ पे कंटिन्यूटी पे रखेंगे। यहाँ पे ठीक है, हमें चीज़ें बताता है कि वो सही है। हम सबसे पहले ये एक वायर लेंगे, इसको क्लिक करेंगे। दूसरा वाला एक टर्मिनल काम कर रहा था गाइस, हम ऐसे इसके ये वाले टर्मिनल पे लगाएंगे, ये वाले टर्मिनल पे इसके दूसरे टर्मिनल पे लगाएंगे गाइस। दूसरे टर्मिनल पे कोई रीडिंग नहीं आ रही है, इसका मतलब ये खराब है गाइस, कोई रीडिंग नहीं आ रही। देखिए हमारे दूसरे में रीडिंग हमने कैसे प्रॉपर रीडिंग आ रही है, चल देख सकते हैं। इसको लगा के आ रही है इसकी दूसरी साइड वाले पे